अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। लेसन नंबर 3 और जो हमारी वीडियो है वो 4th वीडियो है इस सीरीज़ की। तो इसके अंदर हम मुकम्मल इंग्लिश जो टाइपिंग कोर्स है वो आप सीख रहे हैं। अगर आप इस वीडियो पे डायरेक्ट आए हैं तो सबसे पहले आप वीडियो 1 देखें, उसके बाद वीडियो 2 और इसके जो है वो तरतीब के साथ आप इस वीडियो पर आएंगे तो आपको अच्छे तरीके से आपको सारी समझ है वो आ जाएगी। तो स्टूडेंट्स, पहले वीडियो के अंदर हमने देखा कि हमने किस तरीके से सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना है और इसके जो इंस्टॉलेशन वगैरह सीखी हमने। और इसके बाद फिर वीडियो 2 के अंदर हमने इसका जो पहला लेसन है उसको हमने कंप्लीट किया, उसकी सारी वर्किंग देखी हमने किस तरीके से इसको हम कंप्लीट करेंगे। जो है वो रिंग फिंगर का इस्तेमाल सीखेंगे। तो स्टूडेंट्स, हाथ रखने का वही तरीका है हमारा, छोटी उंगली SDF सेमीकोलन LKJ। तो स्टूडेंट्स, इसकी आपको इतनी प्रैक्टिस हो जानी चाहिए कि आप आंखें बंद करके इन बटनों के ऊपर अपने हाथों को एडजस्ट कर सकें। टाइपिंग के दौरान आपने कोशिश करनी है कि आपकी जो कलाइयाँ हैं उसको थोड़ा सा उठा के रखना है ताकि इस पर ज़्यादा बर्डन ना पड़े कीबोर्ड के ऊपर। इसके साथ कोई और बटन जो है वो आपको प्रेस ना हो। अगर आपने कलाई उठाई होगी तो डेफिनेटली उसको ऑटोमेटिक जो है वो आपकी टाइपिंग जो वो ठीक हो जाएगी और आपको मुश्किल पेश नहीं आएगी। और दूसरी चीज़ स्टूडेंट्स, अगर आप टाइपिंग के दौरान सिर्फ इसी उंगली को रखना चाहें, मिसाल के तौर पे मैंने हाथ रखा और जब टाइप करना है आपने ये सारी उंगलियां उठा सकते हैं आप, ठीक है। और ये देखें स्टूडेंट्स, S और यहाँ से L, राइट स्टूडेंट्स, हाथ मेरे सारे देखें उंगलियां उठी हुई हैं। इस तरीके से भी आप टाइप कर सकते हैं, लेकिन कोशिश ये करनी है कि टाइप करने के बाद हाथ दोबारा उन्हीं बटनों के ऊपर वापस आ जाए। बहुत ही ज़रूरी है स्टूडेंट्स कि जब आपने इसको टाइप करना है तो किसी भी बटन को टाइप करने के बाद फ़ौरन उसकी अपनी वापस लोकेशन पर हाथ उंगलियों को आना चाहिए। ये भी तरीका ठीक है। अगर आप इसके ऊपर उंगलियां रख कर टाइप करेंगे और इस फिंगर को इस्तेमाल करेंगे तो ये भी तरीका जो वो बिल्कुल ठीक है। दोनों तरीक़ों से आप कर सकते हैं, लेकिन जो भी तरीका अपनाएं आपकी उंगलियां वापस अपने अपनी जगह पर आनी चाहिए। तो इस लेसन के अंदर स्टूडेंट्स हम रिंग फिंगर का इस्तेमाल सीखेंगे, S और L को इस्तेमाल करना सीखेंगे। और S और L का इस्तेमाल करने के साथ साथ इसके जो पहले वाले जो लेसन हैं इसमें हमने मिडल फिंगर D और K का इस्तेमाल सीखा और F और J का इस्तेमाल सीखा। तो ये तीनों बटन जो हैं वो दोनों हाथों के तीनों बटन इस लेसन के अंदर इन तीनों बटनों की प्रैक्टिस होगी और बहुत ही रिदम के साथ हम काम सीखेंगे इसके अंदर। अगर आप इसको अच्छे तरीके से ध्यान से स्क्रीन के ऊपर उन हरूफ को समझ कर टाइप करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको बिल्कुल भी मुश्किल पेश नहीं आएगी। तो इन वीडियोस के बारे में आप कमेंट लाजमी किया करें ताकि मुझे आपके पता चल जाए कि आप कितना सीख रहे हैं और आपको कोई मुश्किल पेश आ रही है तो उसका मैं जो है हल आपको बता सकूँ। इसके अलावा चैनल के ऊपर और भी बहुत सारी जो लिस्ट पड़ी हुई है, प्ले लिस्टें पड़ी हुई हैं जिसमें उर्दू टाइपिंग कोर्स भी है। कंप्यूटर के अंदर हमने उर्दू को कैसे टाइप करना है तो आप उससे भी इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। चलाइए स्टूडेंट्स, अब हम इसको प्रैक्टिकली कंप्यूटर के ऊपर सीखते हैं। स्टूडेंट्स, अब हम तीसरा लेसन स्टार्ट करने लगे हैं। तो यहाँ से हमने प्रोग्राम को स्टार्ट किया। जैसे हम इसको स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से लेसन को प्रेस करेंगे। लेसन को प्रेस करने के बाद स्टूडेंट्स ये देखें तीसरा लेसन हमारे सामने है और ये रिंग फिंगर हम इसकी इस्तेमाल करेंगे। तो जैसे मैंने इसको स्टार्ट किया, यहाँ पे देखें स्टूडेंट्स लेसन हमारे सामने आ चुका है। यहाँ से हम हाथ सेट करते हैं जी, ASDF सेमीकोलन LK और J। अच्छा स्टूडेंट, इसमें जो रिंग फिंगर होती है जैसे आपका स्क्रीन पे भी आपको नज़र आ रहा है, तो ये वाली फिंगर रिंग फिंगर और जो पिंकी फिंगर है जो छोटी वाली फिंगर होती है इनको हम आम तौर पे इस्तेमाल नहीं करते। तो टाइपिंग के दौरान इनको इस्तेमाल करने में हमें मुश्किल पेश आ सकती है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इन फिंगर्स को थोड़ा सा चलाने के लिए हम ना एक प्रोग्राम ओपन करने लगे हैं। तो उसकी जो शॉर्टकट की है मैं आपको बता देता हूँ। विंडो का बटन दबाएं कीबोर्ड के ऊपर, उसको दबा के रखें और R का बटन दबाएं। जैसे हम इसको दबाएंगे तो ये एक बॉक्स हमारे सामने आ जाएगा। आप कोई सी भी विंडोज़ जो है इस्तेमाल कर रहे हैं, विंडोज़ 7 10 है, जौन सी भी है, ठीक है। तो इससे सारी विंडोज़ के अंदर ये आपको काम देगा। तो यहाँ आपने लिखना है जी नोटपैड, NOTEPAD, इसमें स्पेस नहीं देनी। तो जैसे हम इसको क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, तो देखें स्टूडेंट्स ये प्रोग्राम हमारे सामने आ जाएगा। अब इसके अंदर आपने स्टूडेंट्स क्या करना है, हाथ वैसे ही रखें कीबोर्ड के ऊपर ASDF सेमीकोलन LKJ और यहाँ पर आप टाइप करें जी SL स्पेस,
ठीक है। इसी तरह SL स्पेस SL स्पेस SL स्पेस SL स्पेस। तो इससे क्या है कि स्टूडेंट्स इसको आपने 10 12 15 बार आपने इसको टाइप करना है इसी कम्बिनेशन के तहत। तो इससे क्या होगा, आपको इन बटन को इस्तेमाल करना आ जाएगा और आपकी जो उंगलियां जो हैं वो अच्छे तरीके से हरकत करना शुरू हो जाएंगी। तो ये स्टूडेंट्स इंटर का बटन दबाएं, यहाँ पे अगली लाइन स्टार्ट हो जाएगी। और तो यहाँ पर भी आपने फिर उसी तरीके से उसी के नीचे नीचे आपने इसको टाइप करना है ताकि आपको अच्छे से इन उंगलियों की प्रैक्टिस हो जाए। करने के बाद स्टूडेंट्स फिर आप अगर इस लेसन पर आएंगे तो आपको बहुत अच्छे से आपकी जो है ना वो प्रैक्टिस हो जाएगी। अगर आपको ऑलरेडी कोई मसला नहीं आ रहा तो आप इसको डायरेक्ट भी शुरू कर सकते हैं। देखें स्टूडेंट 2 बार आ रहा है, लेसन को पहले अच्छी तरह समझ लें, फिर दूसरी लाइन में जो है वो अकेला अकेला आ रहा है। तो इस तरीके से अब जो थर्ड लेसन है स्टूडेंट्स, इसमें जो हमने पहले 2 लेसन किए थे उनको कम्बिनेशन के साथ उनका इस्तेमाल भी आ रहा है, वो चीज़ें रिपीट हो रही हैं ताकि उनकी भी आपको साथ साथ प्रैक्टिस हो जाए। FJDK LSL FJDK SL JFKD LSLS JFKD LSLS। तो बटनों की पहचान, कीबोर्ड के ऊपर जो हमारे पास लिखे हुए हरूफ लिखे हुए उनकी पहचान, आप इसको अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर लें और ये समझ जाएं कि आपकी उंगली के नीचे कौन सा बटन है, तो आपको टाइपिंग करना बहुत आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे देखें स्टूडेंट्स हमारा रिज़ल्ट आ चुका है। तो यहाँ से अगर हम बैक टू लिस्ट करेंगे तो दोबारा लिस्ट आ जाएगी लेसन की। अगर हम रीट्राई करेंगे तो दोबारा यही लेसन जो है वो आ जाएगा। मैंने इसको यहाँ से रीट्राई किया, दोबारा से हम इसको करते हैं। ये देखें स्टूडेंट्स, अगर हम गलत टाइप कर लेते हैं, गलती हो जाती है, तो इसको बैक स्पेस करेंगे। जैसे हम इसको बैक स्पेस करेंगे, जो रेड कलर है उसको ठीक करेंगे तो साथ ही फिर जो हम अच्छे तरीके से दोबारा स्टार्ट कर सकेंगे। लेकिन एक बार ध्यान में रखिएगा, हम जितनी ज़्यादा गलतियाँ करेंगे तो उतनी ही जो है वो हमारी स्पीड स्लो हो जाती है। और इसके साथ साथ जैसे ही आप लेसन को स्टार्ट करते हैं तो एक बार ध्यान में रखें, आपकी जो टाइमिंग है वो रिकॉर्डिंग है वो स्टार्ट हो जाती है और आपका टाइम जो है वो काउंट होना शुरू हो जाता है, जिसका इफेक्ट जो है वो अल्टीमेटली आपको रिजल्ट पर भी पड़ता है। अगर आप अपना लेसन स्टार्ट कर लेंगे, लेसन स्टार्ट करने के बाद रुक जाएंगे, टाइप करना नहीं स्टार्ट करेंगे, तो इससे क्या होगा, आपकी स्पीड ऑटोमेटिक स्लो हो जाएगी। तो आपने जैसे ही इसको स्टार्ट करना है लेसन को स्टार्ट करके आपने फ़ौरन हाथ सेट करने हैं और साथ ही आपने टाइपिंग जो है वो अपनी स्टार्ट कर देनी है। तो जैसे ही हम इसको कंप्लीट करेंगे स्टूडेंट्स और अच्छे तरीके से करेंगे, टाइम पे मुकम्मल करेंगे, तो उसका डेफिनेटली आपको रिज़ल्ट मिलेगा और आपका जो फाइनल लेसन का रिज़ल्ट आएगा उसके ऊपर आपको बहुत अच्छा आउटपुट जो है वो आपको मिल सकता है। स्टूडेंट्स इस वीडियो के बारे में कमेंट लाजमी कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।